जी तो व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं तमाम व्यूवर्स। आई होप के आप तमाम खैर आफियत से होंगे और प्रॉफिट के अंदर एयर ड्रॉप पे काम कर रहे होंगे। अच्छा तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि बर्ड एयर ड्रॉप की एलोकेशन के अबाउट, और आज हम सीखेंगे कि बर्ड एयर ड्रॉप पे किस तरह से हम काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को अपना तारुफ करवाता चलूँ। मेरा नाम मोहसिन है और मैं पाकिस्तान से बिलोंग करता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं एयर ड्रॉप के रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो चलते हैं, वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो व्यूवर, सबसे पहले हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद हम ये देखेंगे कि ये हमें कह रहा है कि अपग्रेड सक्सेसफुली। ठीक है, अब अपग्रेड सक्सेसफुल लेवल 1 हमारा जो अपग्रेड हो चुका है। मैंने अभी इसको ज्वाइन किया था और लेवल 1 जो है मेरा अपग्रेड हो चुका है। ठीक है, हम नेक्स्ट जो अपग्रेड पे है ये क्लिक करेंगे। अपग्रेड किया हमने 200 बर्ड, मतलब कि ये हमसे ले रहा है। बर्ड से मुराद ये कि ये इसके पॉइंट्स हैं। ठीक है, इसके पॉइंट्स को ही बर्ड मतलब कि कहते हैं। ठीक है, तो उसके बाद हम आ जाते हैं टास्क पे। मैं इसकी वर्किंग डिटेल आप लोगों को यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। ठीक है, आप लोगों ने किस तरह से वर्किंग करनी है, किस तरह से मतलब कि इसको आप इससे जो है एयर ड्रॉप अर्न कर सकते हैं। ठीक है, तो हम ये बाकी के टास्क तो मैंने खैर कंप्लीट किए हुए हैं। तो हम इस पर क्लिक करते हैं। मीट कार्ड कॉइन ऐप जो है ये, इसको हमने ओपन किया। मीट कैट, तो ये कह रहा था कि बेसिकली इसको आप ज्वाइन करें और आपको उसके बदले जो है बर्ड मतलब कि आपको कॉइन मिलेंगे। ठीक है, बर्ड जो कॉइन्स हैं। ठीक है, हमने इस पर क्लिक किया। ठीक है, तो हमने इसको स्किप करना है। ठीक है, ये हमने यहाँ पे जाना है, इसको यहाँ से ओपन करना है। और अभी तक जो है हमारा टास्क पता नहीं क्यों नहीं कंप्लीट हुआ। ये आप देख सकते हैं, ये लोकल जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, तो ये थोड़ा सा तंग करते हैं। खैर है, कोई बात नहीं है, हम इसको अगेन ट्राई करते हैं। तो इस तरह से मतलब कि आप लोगों ने इसको जो है आप लोगों ने ज्वाइन कर लेना है और इस तरह से टास्क कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, बाकी के टास्क इसके ऐसे ही कंप्लीट होने हैं। ये अब यहाँ पे नहीं हो रहा तो ऑब्वियसली इसको स्किप ही कर रहे हैं, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो बर्ड पे आएंगे। बर्ड पे आके हमने बेसिक टास्क पे क्लिक करना है। ठीक है, ये किस तरह से हमने कंप्लीट करना है। सबसे पहले ये कह रहा है कि लाइक एंड शेयर यूर वार्म्स बिलो। ठीक है, हमने कैप्चा क्लिक किया यहाँ पे और इन्होंने कैप्चा दिया है। ठीक है, कैप्चा ये फाइंड करता है कि आप कोई रोबोट तो नहीं है, मतलब कि अगर आप वुमन है तो फिर मतलब कि ओके है। ठीक है, ये सक्सेस हो गया और हमें लेके गया है एक्स पे, मतलब टेलीग्राम पे हमें लेके गया। हम यहाँ पे जाके सिंपली इसको लाइक करेंगे और देन वापस आ जाएंगे। ठीक है, ये हमारा टास्क जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो नेक्स्ट दोबारा से इसने कैप्चा दिया है, तो दोबारा से इसको वेरीफाई करना पड़ेगा। ये देखें, वेरीफाई हो चुका है। हमने इसको कुछ नहीं करना, वापस आ जाना है और थोड़ी सी लोडिंग ले रहा है। ये देखें, इस तरह से ये टास्क भी हमने कंप्लीट कर लिया। ठीक है, अब ये कह रहा है कि डिपॉजिट एंड होल्ड 5 सुई इनटू योर वॉलेट। ठीक है, ये हमने नहीं करना टास्क। ठीक है, ये कह रहा है कि बर्ड कोर कंट्रीब्यूटर। ठीक है, ये हमने इस तरह से जैसे हमने पहले टास्क किया ना, उस तरह से ही सेम ये टास्क हमने करना है कंप्लीट। ठीक है, तो इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद हम वापस आएंगे। हमने करना कुछ नहीं है, बस ओके हो जाएगा हमारा टास्क। जैसे ही हम मतलब कि वहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा टास्क कंप्लीट हो चुका होगा। ठीक है, डिस्कवर सोई पे इसको आप लोगों ने कुछ नहीं करना। ठीक है, ये जो सोई वाला ये टास्क है ना, ये आप लोगों ने कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि ये कह रहे हैं कि भाई आपने जो सोई की कम्युनिटी है उसको ज्वाइन करना है, जस्ट बस, और कुछ नहीं करना। बाकी के ये जो है सीड पैड है और टर्बोज फाइनेंस है, नेवी प्रोटोकॉल है, या
जो भी जितने भी यहाँ पे प्रोजेक्ट आ रहे हैं वो एंड हो चुके हैं। ठीक है, यहाँ पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं कि प्रीइंग पे हम जैसे हमने क्लिक किया, यहाँ पे कह रहा है कि लेवल 21 से पहले आप लोग यहाँ पे ओपन नहीं कर सकते। ठीक है, इसको हम फिर स्किप कर देते हैं। ठीक है, ये अब कह रहा है कि स्टोरेज पे आप लोगों के जितने भी मतलब के वर्म्स हैं या बर्ड्स हैं या उनमें से जो जितने भी किस्म के वर्म्स हैं ना, वो आप लोगों के यहाँ पे शो होंगे। ठीक है, जो कि बाद में NFT में कन्वर्ट होंगे। ठीक हो गया, तो यहाँ पे हम लोग NFT नहीं मिंट कर रहा है, हम वापस आएंगे और सिंपल यहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग मतलब कि अगर आप NFT को मिंट करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। 0.49 जो है सोई नेटवर्क की यहाँ पे फ़ी लगेगी और आपकी जो एक NFT है वो परचेज़ हो जाएगी। ठीक है, सिंपल सा मेथड है इसका, और बाकी इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ठीक है, आप सिंपली यहाँ गाइड पे जाके आप लोग कर सकते हैं और बच्चा भी यहाँ इसको ज्वाइन करके अर्निंग कर सकते हैं, बच्चे भी कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी और अपना बहुत सारा प्यार दिखाएंगे। तो मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ऑनलाइन अर्निंग और एयर ड्रॉप से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।